दोस्तों ये भाई साहब चॉकलेट से आए दिन कुछ ना कुछ बनाते रहते हैं, लेकिन आज इनको एक चैलेंज मिलता है कि अगर तुम चॉकलेट से मगरमच्छ को बना दो तो तुम्हें 1 लाख रुपए मिलेंगे। इस चैलेंज को मिलने के बाद में ये भाई साहब अपने काम पर लग जाते हैं और बनाने लग जाते हैं चॉकलेट का मगरमच्छ। आपको पता नहीं तो बता दूं, ये भाई साहब चॉकलेट से किसी भी चीज को बनवा सकते हैं। आपको भी अगर कोई चीज बनवानी है तो उस चीज का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, और धीरे धीरे कर ये भाई साहब चॉकलेट से मगरमच्छ को तैयार करते जाते हैं। आपको क्या लगता है ये इसे पूरा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? लेकिन उसको देखने से पहले दोस्तों माँ के लिए तो सभी लोग लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं पापा के लिए कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, और कमेंट बॉक्स में आई लव माय डैड जरूर लिखना। और फाइनली ये भाई साहब सारा काम कंप्लीट कर देते हैं, उसके ऊपर कलर करने लगते हैं, और फाइनली ये भाई साहब इसको भी पूरा कर देते हैं, और लास्ट में चॉकलेट से मगरमच्छ बड़ा ही सुंदर बन